भारत की रहस्यमय जगह जहां पक्षी कर लेते हैं आत्महत्या। असम की बोरेल पहाड़ियों के बीच बसा गांव जतिंगा देश में अपने रहस्यमय होने के कारण प्रसिद्ध है। इस गांव को चिड़ियाओं का सुसाइड पॉइंट कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि गांव में चिड़िया आत्महत्या कर लेती हैं। सबसे ज्यादा हैरत की बात तो यह है कि यहाँ एक दो नहीं बल्कि काफी संख्या में चिड़िया सुसाइड करती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ यहाँ के लोकल पक्षी ही नहीं, बाहर से आने वाले प्रवासी पक्षी भी आकर सुसाइड कर लेते हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार यहाँ चिड़िया काफी तेज गति से उड़ती है और इमारत या पेड़ों से टकरा जाती है। इस टक्कर से उन्हें काफी चोट आ जाती है जिससे वो उड़ भी नहीं पाती और बाद में उनकी मौत हो जाती है। आत्महत्या की यह घटनाएं सितंबर से नवंबर महीने में ज्यादा होती हैं। शाम के 7 बजे से रात के 9 बजे तक यहाँ चिड़िया अपनी जान ले लेती हैं। बाकी दिनों उन्हें उड़ते हुए देखा जा सकता है। गाँव वालों का मानना है कि गाँव में कोई बुरी शक्ति है जो पक्षियों को यहाँ जीवित नहीं रहने देती है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।